एक साल के बाद हजरत फरमाते हैं मैंने ख्वाब में देखा याद रखिए एक ख्वाब हमारे होते हैं एक खबे के राम के होते हैं और फिर सहाबी का भी वो ख्वाब उसने अलैहि सल्लाह के सामने बयान किया हो और अलैहि सल्लाम ने उसकी ताबीर फरमाई हो उस ख्वाब के सच्चा होने में कोई शक नहीं मैंने ख्वाब देखा जन्नत के दरवाजे पे मैं भी खड़ा हूँ और वो दोनों दोस्त जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आके इकट्ठे मुसलमान हुए थे वो दोनों खड़े हैं जन्नत का दरवाजा खुला अंदर से एक शख्स बाहर आया और उसने उस साथी को पकड़ा हाथ से और उसको जन्नत में ले गया जो एक साल बाद फोत हुआ था और तभी मौत फोत हुआ था फिर थोड़ी देर के बाद वो आया और उसने उस शहीद को पकड़ा और उसको सात जन्नत में ले गया और मुझे कहा अभी आपका वक्त नहीं है चले जाओ वापस सुबह को आंख खुली हजरत अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए यार रसूल अल्लाह वो जो दो दोस्त मुसलमान हुए थे उनके मुतालिक रात को मैंने यूं ख्वाब देखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तूने जो देखा ठीक देखा मगर मुझे तो ताज्जुब है कि वो अल्लाह के रास्ते में शहीद हुआ है उसकी जान गई है और ये तो घर में फोत हुआ है शहीद का मकाम बहुत बुलंद होता है वो जन्नत में बाद में जा रहा है ये उसके पहले जा रहा है मुझे ये बात समझ नहीं आ रही हजूर सल्लाह ने फरमाया अलैस हादा कद मकथ बादहु सनतन ये बताओ ये जिसका इंतकाल एक साल के बाद हुआ है इसको एक साल का अरसा जिंदगी का मजीद मिला या नहीं मिला पहले के मुकाबले में अरस की बिल्कुल वो एक साल पहले शहीद हुआ इसको एक साल की जिंदगी मिली आपने फरमाया फिर ये बताओ वकद अदरक रमजान फसल्ला वसाम ये बताओ इसकी जिंदगी में एक रमजानुल मुबारक ज्यादा आया नहीं आया और इसने नमाजें पढ़ी एक साल में और रोजे रखे उस शहीद के मुकाबले में ये ज्यादा है या नहीं मैंने अर्ज किया अल्लाह बिल्कुल है तो आपने फरमाया ये अमल तुम्हें तो नजर नहीं आ रहा क्या सबक है इस हदीस में मेरे और आपके लिए कि वक्त को यूं मत गुजारो एक अमल में इतनी बड़ी ताकत है कि अगर आपकी नमाज एक नमाज दूसरे आदमी की नमाज से बड़ी हुई है आपका एक रोज़ा दूसरे से बड़ा हुआ है तो क्या ये रायगा जाएगा इसका कोई फायदा नहीं है इसका कोई मीज़ान अमल में वजन नहीं है हदीस हमें बताती है कि आमाल और नेक अमल करने से पहले इस बात का इस्तेजार करो कि उस पर मुझे अल्लाह की तरफ से क्या मिलेगा और अगर मैं छोड़ूंगा तो कितना बड़ा नुकसान करूंगा अपना। हमारे असलाफ और हमारे कदीमी जमाने में लोगों का तारुफ ये होता था जब कोई किसी से तारुफ करवाता था अब देखें हालात कैसे बदल गए जमाना नहीं बदला है दिन रात उसी तरह आ जा रहे हैं सूरज उसी तरह मशरक से तुलू होता है जो हजार साल पहले तुलू होता था दस हजार साल पहले तुलू होता था निजाम कायनात उसी नहज पे चल रहा है हवाएं चलती हैं बारिशें होती हैं खुश्क सालियां आती हैं समंदर चल रहे हैं अपने दरिया चल रहे हैं निजाम कायनात नहीं बदला बदला है तो इंसान बदला है हमारे असलाफ का तारुफ ये होता था कि ये इतना खुश नसीब आदमी है जिसको तीस साल जिंदगी के मिले और जब से बालिग हुआ उस वक्त से लेके पंद्रह सोलह साल इसके बलूक के गुजरे हैं वो पंद्रह सोलह साल इसने पैदल हज किया है तारुफ ये होता था कि ये पचास साल की उम्र है और जब से होश संभाला इसकी एक रकात एक रकात बगैर जमात के नहीं हुई है तकबीर उला के बगैर इसकी आज तक एक नमाज नहीं गुजरी और ये ऐसा खुश नसीब है तारुफ ये होता था कि जब से बालिग हुआ है उस वक्त से आज तक तहजद की नमाज इसकी नहीं छूटी है तारुफ ये होता था कि इस आदमी की जिंदगी का 24 घंटों में से 16 घंटे इसके अल्लाह के घर मस्जिद में गुजरते हैं तारुफ ये होता था कि ये आदमी सात दिन में कुरान मजीद मुकम्मल पढ़ता है ये आदमी तीन दिन के अंदर कुराने मजीद पढ़ता है। और कितने खुश नाम जिनमें इमाम अबू हनीफा रही भी हैं जिनमें इमाम बुखारी र्ल भी हैं और मैं गिन नहीं सकता हूँ सैकड़ों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो रोजाना बिला नागा रोजाना कुरान मजीद पढ़ते थे हमारे लोग सवाल करते हैं कि एक एक दिन में कुरान मजीद कैसे पढ़ लेते हैं थकते नहीं हैं मैं कहता हूं हां नौजवानों से पूछो अपने घर के अंदर जरा नजर दौड़ाओ आपके बच्चे जो हैं जब ये मोबाइल इनके हाथ में आता है तो ना इन्हें खाने की होश होती है ना इन्हें पीने की होश होती है ना इन्हें सोने की होश होती है ना इन्हें किसी और चीज़ की होश होती है कि घर में मेहमान आया अगर इनके हाथ में 24 घंटे भी मोबाइल हो ये हाथ शल तो हो सकता है लेकिन इनकी नज़र उससे गायब नहीं हो सकती जब इनके दिल में हमने बचपन से मोहब्बत इन कार्टूनों की डाली है इनके दिल में हमने इन ड्रामों की और फिल्मों की और गानों की मोहब्बत डाली है तो ये सुनते हुए गाड़ी में सफर कर रहा है तब भी इसके कानों में और ये सुन रहा है मौसीकी को ये नहीं थका तो क्या इस कायनात के अंदर ऐसे खुश नसीब नहीं होंगे जिन्हें अल्लाह के कुरान की इतनी लज्जत मिलेगी नमाज की लज्जत मिलेगी कि वो ऐशा के बाद खड़े होंगे फजर की नमाज तक उनकी नमाज दो रकात लंबी होगी ये बात हमें क्यों समझ में नहीं आती हमें अल्लाह से मोहब्बत नहीं है वो जो मोहब्बत अल्लाह से होनी चाहिए थी तारुफ ये होता था दरवाजे पे दस्तक दी बेटा निकला अब्बा जी कहाँ हैं वो मस्जिद गए हुए हैं कब आएंगे कोई पता नहीं कोई पता नहीं, नहीं।, नहीं। दरवाजे पे दस्तक दी बच्चा दी। दी। निकला अब्बू कहाँ है बाजार गए हुए हैं जरूरत के लिए कब आएंगे बस आए आ ही रहे होंगे ये हमारे असलाफ का दौर था उनका ताल्लुक मस्जिद के साथ था क्यों इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान उनके दिल और दिमाग में मौजूद था अहब्बुल बिलाद इलल्लाही मसाजिदुहा कायनात की जमीन में अल्लाह की नजर में सबसे महबूब जगह अल्लाह का घर मस्जिद है वह अब और अल्लाह की नजर में सबसे मफबूज बाजार है जरूरत नहीं जाते। जाते हैं, आ जाते हैं। आज उसका अक्स हो गया अबू जी कहाँ है मस्जिद गए हुए कब आएंगे आई आए रहे होंगे वो तो दुआ के लिए भी नहीं ठहरते बेचारे वो तो तस्बीहा फातिमा भी नहीं करते क्या मैं झूठ कह रहा हूँ या हक कह रहा हूँ कभी फर्ज नमाज के बाद, के के बाद। दिल के बाद। से पूछो हजूर ने अपनी बेटी को जो तस्बीहात बताई थी वो तस्बीहात हमें पता है हम करते हैं हजूर की जो दुआएं थी वो दुआएं कभी करते हैं दुआ को रसम बना दिया सलाम फिर ये तरीका तो हजूर सल्लासम से साबित नहीं है पूछो किसी से दुआ बंदे और अल्लाह के बीच में ताल्लुक का नाम है दुआ एक है। मैंने अपनी जरूरियात अपने रब के सामने पेश करनी है कभी हमारे पास मौका मिला इसका सलामकम वरमतल असलामिकुम वरमतुल्ला पीछे जनाब सब खड़ी है नमाज के अंदर और साहब को इतनी तकलीफ है जैसे इनका पेशाब निकल रहा हो ऊपर गर्दने फलांग निकल रहे हैं और दो आदमियों को बीच में यूं करके जा रहे हैं वसल्लम में फरमाया लानत है ऐसे आदमी के ऊपर जो बैठे हुए लोगों को दो मुसलमानों के बीच में यूं जुदाई करके रास्ता बनाता है